आज आखिर में मजबूरन मुझे अपनी मछली की सर्जरी करनी पड़ी। देखो मैं आपको शुरू से बता दूं, हमारी मछली का टाइम पूरा हो चुका है बच्चे देने का, लेकिन हमारी मच्छी बच्चे दे नहीं पा रही, क्योंकि जहां तक मुझे लगता है ये मछली हमारी फर्स्ट टाइम मां बनने वाली है। इस वजह से इसको बच्चे देने में कुछ ज्यादा ही तकलीफ हो रही है। अब मैं अपनी मछली के बड़ी ही ध्यान से उस जगह पे कट लगाता हूँ जहाँ से मछली बच्चे देती है। देखो मछली के कट लगाना जरूरी है, अगर मैं नहीं लगाऊंगा तो ये वैसे ही मर जाएगी। और फाइनली मैंने अपनी मछली के हल्के हाथों से 2 कट मार दिए हैं। इसके बाद मैं हल्की सी दवाई लगाता हूँ जिससे कि इसको ज्यादा दर्द ना हो। हल्के हाथों से कट लगाने के बाद इसको मैं वापस पानी में छोड़ देता हूँ। इसके बाद मुझे 3 से 4 घंटे का इंतजार करना है। और जैसे 2 घंटे बाद मैंने दोबारा चेक किया तो भाई मेरे लिए एक बड़ा सरप्राइज था। जिस मकसद से मैंने अपनी मछली के पेट में कट लगाया था, मैं उस मकसद में कामयाब हो चुका हूँ। और आखिर में मेरी इतनी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक और साथ में चैनल को सब्सक्राइब